क्यों बे, क्या कह रहा था? आप बोल, क्या कह रहा था? हैं? रुक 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 रुक। कहाँ गया? डरता नहीं है? तूने क्या कहा था? कहाँ गया रे? अभी बताता हूँ तेरे को। अरे कहाँ गया? कहाँ गया बे? कहाँ गया? अच्छा, उधर छुपा है बेटा, अब नहीं बचेगा। तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। बेटा दूर से फायर करेगा अपन, दूर से। तो बेटा इससे बच के दिखा तू। अरे इधर गया? अच्छा उधर है, तो बेटा अब इससे बच। अरे कहाँ गया? अच्छा इधर है। तू मेरा कुछ नहीं कर सकता। अच्छा तो बेटा बड़े वाले से बच अब तू। अरे अबे किधर गया? दिख ही नहीं रहा है कहीं। अगली बार मिलने पे इसकी खांसी खत्म कर देना है। साला खांसी का ऐसा ट्रेंड चला है ना, दुश्मन भी हाथ नहीं आ रहा है। मिलने दे, खांसी का ट्रेंड ही खत्म कर दूंगा अगली बार।